नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का द न्यूज में। आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री वीके सिंह ने पीओके यानी पाक अधिकृत कश्मीर को लेकर बड़ा बयान दिया है और इसी के साथ उन्होंने पाकिस्तान पर भी जमकर निशाना साधा है। वीके सिंह के अनुसार जिस तरह से पाकिस्तान में चीजें चल रही है उसे वह विभिन्न ताकतें अपने ही लोगों के खिलाफ खड़ी हो गई है। बता दें आपको कि एएनआई से बात करते हुए उन्होंने कहा कि बहुत बड़ा मंथन हो रहा है, मुझे एहसास है कि यह क्षेत्र यानी पीओके जो कि पाकिस्तान के द्वारा बल प्रयोग करके और फिर संयुक्त राष्ट्र की भागीदारी के कारण अर्थ स्थायी हो गया है, अपने आप हमारे पास आ जाएगा। बता दें आपको यह पहला बयान नहीं है वीके सिंह का, इससे पहले भी केंद्रीय मंत्री वीके सिंह ने पीओके के मुद्दे पर पाकिस्तान को घेरा था। बीते दिनों उन्होंने कहा था कि इंतजार करिए, पीओके खुद ही भारत में शामिल हो जाएगा। दरअसल राजस्थान में कार्यक्रम के दौरान पीओके के लोगों के भारत के साथ विलय करने की मांग पर उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया दी थी। उन्होंने कहा था कि पीओके का खुद ब खुद भारत में विलय हो जाएगा। ऐसे में अब क्या कहते नजर आ रही है वीके। आई डोंट नो व्हाई यू ऑल फील दैट देयर इज अ चेंज। That area of Jammu and Kashmir that was occupied in 1948 as a result of aggression from Pakistan side, ultimately the matter went to the UN, kind courtesy the Prime Minister of that time, ably advised by the Viceroy who continued, and in UN a ceasefire was declared and people stayed where they were. And a ceasefire line was designated and Karachi Agreement of 1949 came into effect. So, since both the sides had signed it, they had to adhere to this ceasefire line, and that is why the area that was occupied by Pakistan, we call it Pak-occupied Kashmir. Now, it continued like this. There was a UN military observers group which used to man and report to the UN about any violations and investigate any violations. 1965, Pakistan again carried out an aggression. This time, we occupied certain portions of area on the other side of ceasefire line. However, Tashkent Agreement that was signed after the war resulted in status quo ante of restoration of the ceasefire line in Jammu and Kashmir. You know the consequences of that. Ultimately, Shastriji, probably because of that shock, he had a heart attack and he died there in Tashkent. 1971, when war broke out again, certain areas again were taken by us. But this time, we said we do not adhere to this ceasefire line. This line will be called as Line of Control, LC. Right. Aim was to delink it from the Karachi Agreement, CFL. So whatever we occupied, we have kept it. Okay. And when the need comes, many things can be done. But my feeling is that you will find that the way things are going on in Pakistan, the way the various forces have been set in Pakistan against their own people, against the army, against the politicians. You know, there's a great amount of churning that is taking place. And people will realize the futility. And my feeling is, a very strong feeling, that this area which was taken by force by Pakistan and then it became semi-permanent because of involvement of the UN will ultimately come back on its own to us. India. It is joined. There is nothing which is not joined. It is part of India. Except that it is separated by a line of control between the two parts of the country. And as I said, this line one day is going to disappear. Okay. So, I'm sure Indiresh ji is trying to bring in awareness amongst the people. गुड थिंग। जैसा कि आपने सुना यहाँ पर वीके जो है सिंह जी
स्पष्ट तौर पर कह रही है कि हमने उस कब्जे की गई जमीन को यानी जो है पीओके यानी पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को 1965 में पाकिस्तान ने हमला किया और इस बार हमने इसकी कुछ जमीन पर कब्जा कर लिया और यही बात 1971 में भी दोहराई गई। इसके बाद जो है एलएसी की कराची समझने से अलग कर दिया गया था। 1971 का युद्ध जिस तरह से पाकिस्तान और विभिन्न जगहों पर चीजें चल रही है वहां अपने ही लोगों के खिलाफ सेना एक खड़ी की गई है, लोगों को जल्द ही निरर्थकता का एहसास होगा और भूमि को भी, और इसके बाद ये अपने आप हमारे पास चली आएगी। बता दें आपको गोरखपुर के रेलवे ऑडिटोरियम में भी बोलते हुए केंद्रीय मंत्री का कुछ ऐसा ही बयान था। उस वक्त भी उन्होंने इसी तरीके की बयानबाजियां जो है की थी और उन्होंने पीएके को लेकर पाकिस्तान पर हमला बोला था और उस समय उन्होंने कहा था कि क्यों घबराते हो, कुछ समय के बाद पीओके अपने आप आ जाएगा। केंद्रीय मंत्री वीके सिंह के अनुसार पाक अधिकृत कश्मीर यानी पीओके के कई लोग भारत आने का रास्ता खोलने की मांग जो है कर रहे हैं। अब ऐसे में इसके अलावा जनरल जो है पूर्व जनरल रह चुके हैं, ऐसे में जनरल वीके सिंह ने जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में आतंकियों के साथ मुठभेड़ में सेना के जवानों की शहादत पर भी पाकिस्तान को अलग थलग करने की बात कही थी। इतना ही नहीं, उन्होंने पाकिस्तान के साथ क्रिकेट खेलने और फिल्मों में काम ना करने की बात भी जो है कही थी। और ऐसे में दरअसल आपको बता दें गुलाम कश्मीर की जनता महंगाई, बिजली की बढ़ी हुई दरें, खाद संकट इत्यादि का सामना कर रही है और हाल ही में उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मदद की गुहार की थी। केंद्रीय राज्यमंत्री ने कहा कि पाकिस्तान में जिस तरह से चीजें चल रही है, जिस तरह से पाकिस्तान में विभिन्न ताकतें अपने ही लोगों के खिलाफ खड़ी हो गई है, बहुत बड़ा मंथन हो रहा है, मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि पाकिस्तान द्वारा बलपूर्वक कब्जे में लिया गया क्षेत्र अपने आप हमारे पास आ जाएगा। उन्होंने ऐसे में कहा कि पीओके के को दो हिस्सों में बांटा गया है, जिसमें एक आजाद जो है कश्मीर है और दूसरा गिलगित बाल्टिस्तान है। पीओके की कुल आबादी आपको बता दें 45 लाख है, इसमें से 97% मुस्लिम आबादी है, 3% हिंदू और ईसाई समेत अन्य अल्पसंख्यकों की जो आबादी है वो यहां पर देखने के लिए मिल रही है। अब ऐसे में अगर आप देखेंगे तो यहां पर जो है काम लगातार किया जा रहा है, लगातार ये बड़ी बयानबाजियां भी कर रहे हैं। और इससे पहले हम आपको बता दें कि हाल ही फिलहाल में पाक अधिकृत जो है पाकिस्तान यानी पीओ पाक अधिकृत कश्मीर अगर आपको कहें तो पीओके में एक और चीज देखने के लिए मिली थी, महंगाई और भ्रष्टाचार से परेशान जनता जो है वो बेहद ज्यादा प्रदर्शन करती नजर आई थी और उन्होंने कहा था कि हमें भारत जाने दो। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। बता दें आपको कि पीओके के मुजफ्फराबाद शहर में बड़े पैमाने पर सरकार विरोधी प्रदर्शन जो है हो रहे थे। वकील और नागरिक समाज के सदस्य द्वारा आयोजित रैली में बड़ी संख्या में महिलाएं भी शामिल हुई थी और वो नारे लगा रहे थे, हमें भारतीय कश्मीर जाने दो, हमें भारत भेज दो। परेशान लोग कह रहे थे कि अब वो पाकिस्तानी सरकार की ज्यादतियां नहीं सहेंगे और अब वे अपने इलाके गिलगित बल्तिस्तान को भारत में मिलाने की मांग कर रहे हैं। यही नहीं, आपको बता दें कि हाल ही फिलहाल में काफी कुछ जो है इससे देखने के लिए मिला हुआ था, इससे पहले भी सारी चीजें दी थी। भारत में जो है पीएके को शामिल करने की बात की जा रही है, वीके सिंह के खुलासे के बाद पाकिस्तान की नींद जो है वो अब उड़ जाएगी, ये बात तो आप समझ लीजिए। उन्होंने कहा कि बहुत बड़ा इस वक्त मंथन हो रहा है और मुझे एहसास है कि यह क्षेत्र जो कि पाकिस्तान में द्वारा बल प्रयोग करके और फिर संयुक्त राष्ट्र की भागीदारी के कारण अर्थस्थायी हो गया, अपने आप हमारे पास आ जाएगा। इस मुद्दे पर काफी मुखर रहे हैं, हमेशा उनके तरफ से बयानबाजी इस मुद्दे को लेकर की गई है। समय समय पर अगर आप देखेंगे कि इस मामले को लेकर वो काफी कुछ कहते हुए नजर आते हैं और ऐसे में उनका जो ये बयान है ये बता रहा है कि वो समय दूर नहीं जब पाकिस्तान जो है रोता फिरेगा और पीओके जो है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर लोगों के पास, जनता के पास वापस आ जाए, क्योंकि जनता त्रस्त है, परेशान है, उन्हें इस वक्त कुछ नहीं सूझ रहा। इस वक्त वो काफी ज्यादा महंगाई की मार झेल रहे हैं, काफी ज्यादा परेशानी झेल रहे हैं और वो अब नहीं चाहते हैं कि इस चीज में, इस दलदल में और भी ज्यादा वो फंसते नजर आए। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़ा विस्तार से बताया कि पूरा मामला क्या है, किस तरीके से बड़ा बयान दिया गया है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को लेकर और इससे पहले भी क्या कुछ वहां पर देखने के लिए मिला था। तो ऐसे में आप इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।